भैया देखो ये रुड़की गांव है, हरिद्वार रुड़की। इसमें देख लो ये कंटेनर है जो इसके 12 टायर खुल गए हैं भैया। और हम यहाँ रुड़की में ही हैं खड़े। इसके 12 टायर खुल गए, चोरी हो गए भाई। पूरे टायर 12 खुल गए, यहाँ चोरी हो गया है। 12 टायर। ये कंटेनर है इस कंपनी का। 12 टायर खुल गए हैं। ये नंबर है कंटेनर का HR55AZ 4283। और ये देख लो ये 12 टायर खुल गए। और ये नट वगैरह ये डाल के गए यहाँ। देख लो यहाँ पे डाला हुआ है। और ये देख लो टायर खुल गए सारे के सारे। और ये चोरों ने जैक लगाए हैं पूरे के पूरे। देख लो भैया 4 जैक लगा रखे हैं। और ये हरिद्वार रुड़की का है। देख लो भाई 12 टायर खुल गए। ये चोरी ऐसे हो रही है भाई। देख लो भैया घोड़े तक टायर नहीं छोड़े उनने। ये 12 टायर खुले। और ये कंपनी का टेलर है भाई कंटेनर। ये देख लो भाई ये चोरी हो रही है भाई। अभी हम कैसे खड़े रहे, ड्राइवर कैसे चल पाएंगे भाई। ड्राइवर एक मुसीबत पे चलते हैं। और ये 12 टायर खुल गया। और ये टेलर है। देख लो भाई हरिद्वार रुड़की का काम है ये। और ये फैक्ट्री है। इसके आगे ट्रक पार्किंग भोले भोज हरियाणा होटल इधर है। ये हाईवे है, इधर जाता है पानीपत रोड और इधर जाता है हरिद्वार रोड। हाईवे पे हैं हम। और इस गाड़ी के 12 टायर खुल गए हैं। देख लो भैया कैसे ड्राइवर चलेंगे मुसीबत पे। ये देख लो भैया क्या करे।